हेलो गाइस, लेके आ गया फिर से एक फ्रेश वीडियो। जी हाँ गाइस, आज का जो वीडियो दिख रहा है आपको पंखा पे होने वाला है। और गाइस देख रहे हो कैसे कितने सारे पंखे पड़े हुए हैं। ये सारे पंखे जो है 380 रुपये का आएगा, मात्र 380 रुपये का। गाइस देख रहे हो, ये देखो मेटल बॉडी में है गाइस। और सारा पंखा एक एक पीस फ्रेश पीस है, बिल्कुल बढ़िया क्वालिटी में है गाइस। अगर आपको देखना है मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ और भी सारे प्रोडक्ट। ये देखो, देख रहे हो सारे लगे पड़े हैं। ये देखो फुल ऑफ स्टॉक मिल जाएगा आपको। फटाफट आप स्क्रीन पे आए हुए नंबर पे कॉल करो और डील को ग्रैब कर लो।